अरे ये चिंकी के बच्ची क्या खा रही है? अरे बाप रे, ये तो लग गया। चलो फटाक से निकलो। अरे हरामी बंटी, तुमने ये क्या कर दिया? रुको, जाके मम्मी को बोलता हूँ। अरे मम्मी। अरे बाप रे, ये चिंकी बेटी को क्या हो गया? चलो जाके देखता हूँ। अरे क्या हुआ चिंकी बेटी? वो हरामी बंटी मेरा कैंडी तोड़ दिया। अरे कोई बात नहीं सुंदर बेटी, ये लो पैसे और दुकान में जाके ठूस लो। अरे बाप रे बाप, आज तो मजा आ गया। ये आम चूरन खा के मन करता है कि खाते रहो। अरे वो भूखड़ दीदी, मेरे को फटाफट से आइसक्रीम दे दो। अरे देता हूँ चिंकी, मेरे को बहुत तेज से भूख लगी है, फटाफट से चम्मच दे दो। अरे बाप रे चिंकी, तो ये और ज्यादा भूखड़ है। आइसक्रीम तो बहुत ही अच्छा है, तो फटाफट से आम पापड़ भी खा लेती हूँ। अरे वाह, मजा आ गया आम पापड़ खा के। अब दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक करो, तब तक मैं खाता हूँ।